तो गाइस, तो आज मैं 1 मिनट में ये रेसिपी आपको बताने वाली हूँ। तो ये है सहजन का फूल। आज मैं इसी का रेसिपी आप लोग को शेयर करने वाली हूँ। तो ये फूल मैं ताज़ा ताज़ा भी लाई हुई तोड़ के, तो इससे फूल को अलग करना है। उसके बाद फिर मैं आलू भी बॉईल करके रखी हुई थी, तो अब इसी में बनाना है। तो इसको 2 मिनट तक इसको उबाल लेना है, 2 मिनट से ज़्यादा इसको नहीं उबालना है। उसके बाद मैं अब इसे भूंजूंगी। तो इसमें कढ़ाई में तेल वगैरह, हल्दी वगैरह मैं तेल में ही डाल दी थी। उसके बाद फूल को थोड़ा 2 से 5 मिनट तक भूनना है। उसके बाद इसमें आलू डालनी है। उसके बाद आलू डालने के बाद इसको थोड़ा टाइम तक 5 मिनट तक कम से कम इसको भूनना है। अच्छे से भूनना, बिना पानी दिए इसमें। उसके बाद नमक वगैरह जितना भी मसाला वगैरह आप डालते हैं सारा इसमें डाल दे। उसके बाद भूंजे। तो गाइज, ये मेरा रेसिपी अब ख़त्म हो गया। फाइनली मेरा सब्जी भी बन गया। तो गाइज, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। बाय एंड जोहार।